इनमें से किसका ट्रैक्टर सिद्धू भाई की हवेली के ऊपर चढ़ पाएगा? चलिए देखते हैं। नंबर 1 पर कैरेमिनाटी का ट्रैक्टर, नंबर 2 पर एल्विश भाई का ट्रैक्टर, नंबर 3 पर निशु भाई का ट्रैक्टर। ये ट्रैक्टर देखने से पहले अगर आप निशु भाई के सच्चे फैन हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दो।